Welcome to one of the many circle sessions hosted by Wonder Girls. Wonder Girls is a nationwide classrooms movement. We bring relatable female role models into classroom settings through our circle sessions. As you will see, the crux of these sessions is its dialogic nature. We're currently working with 150 plus classrooms across 7 Indian cities. Our aim is for every adolescent in India to have access to relatable female role models. I welcome you once again and hope you enjoy learning from our speakers' life journey and career path. Hi everyone. I'm happy to be here and to share my experiences with all of you. I'll give you a small main aap logo ko thoda bataungi apne bare mein. I can do Hindi English, right? Like they're fine with both because I'm not great with full Hindi. Yes, so, English Hindi mix works. Theek hai, chalega. So I am a fashion designer by profession. And I studied at Raffles in Bombay. It was a Singaporean degree, but the college was here. And then maine apna master's kiya Milan se uske baad. और मेरी जो मम्मा है वो भी फैशन डिजाइनर है फॉर द पास्ट 30 years. सो मैंने उनके साथ 3 साल काम किया, बहुत स्लॉग किया और अभी आई हैव लॉन्च्ड माय ओन ब्रांड. हेलो, यस यू गर्ल्स प्लीज पुट योरसेल्फ ऑन म्यूट. राइट, देयर वाज सम डिस्टरबेंस. The people on mute, but in any case, girls, make sure that you are on mute throughout the session. Yes, Ashni Didi, please go ahead. Yeah. So I did my master's from Milan. I came back. Then I worked with my mother. Mamas are the toughest bosses. So 3 saal I worked with her, and uske baad maine abhi apna launch kiya hai brand. My brand is called Sassy Sequoia. I am a part-time graphic designer and a full-time fashion designer. So my main forte is basically print making, and wo prints ko matlab main illustrate karke bana ke wo same prints ko garments mein. Abhi maine night suits launch kiye hain, night suits with matching chappals, etc. So abhi that's what I do mainly, and that's a little bit about me. You all can start asking me questions and we can move forward with the session like that. Okay, great. Girls, before I open the space to you, so all the questions that you had collated on the Google Forms, I'll just ask them, right? Ishni Didi, before we begin, I just want to know, like, you know, when we hear the word fashion designer, jab bhi hum fashion designer sochte hain, hamare dimag mein bahut alag alag pictures banti hain. Wo sirf models, wo ramp walk, sirf wo brands. But exactly, fashion designer hota kaun hai aur wo kya kya kaam karta hai? ओके, तो जो आप ग्लैमरस लाइफ देखते हैं फैशन डिजाइनर्स की, वो ग्लैमरस सिर्फ रैंप के टाइम होती है. बिहाइंड द सीन्स एज यूजुअल इज वेरी डिफिकल्ट फॉर एवरीबॉडी. दिस इज अ फील्ड दैट हैज अ लॉट ऑफ हार्ड वर्क. कभी कभी काफी रातें चली जाती है काम करते करते, स्टिचिंग करते हुए. कॉलेज इज नॉट ईजी. जो दिखता है आपको और वो जो ग्लैम वर्ल्ड है वो ऐसा नहीं है. हार्डवर्क ऑब्वियसली बहुत लगता है, एंड मेनली आपको स्केचिंग से लेके, ड्राइंग से लेके, एम्ब्रॉयडरी से लेके सब कुछ करना है. एंड इवन अगर आपके पास वर्कर्स हैं, जैसे आई हैव अ लॉट ऑफ पीपल वर्किंग अंडर मी, बट सुपरविजन इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो फ्रॉम स्क्रैच द होल प्रोसेस टू कम टू अ रैंप वर्क, जो आपको दिखता है वो डायरेक्ट रैंप दिखता है, बट जो उसका बैक स्टोरी है वो काफी डिफिकल्ट होता है. बट यू इफ यू लाइक इट एंड इट्स योर पैशन, यू विल डेफिनेटली बी एबल टू गो फॉरवर्ड एंड यू नो डू इट. तो जैसा आप बोल रहे हैं, तो इसका मतलब फैशन डिजाइनिंग सिर्फ कपड़ों तक लिमिटेड नहीं है ना? जो मतलब वो जो रेडीमेड कराते हैं वो एक बहुत डिटेल्ड प्रोसेस है जिसमें शायद डिजाइन से लेके प्रिंट्स, एम्ब्रॉयडरी, क्या क्या चीजें रहती है, मतलब वो कैसे क्या होता है, कैसे? ओके, तो पहले आप अगर जब आप कलेक्शन बना रहे हैं सपोज, सो पहले आपको आप फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पता करना है कि आप कौन से डायरेक्शन में काम करना चाहते हैं. अगर आप
वेडिंग वेयर में करना चाहते हैं आप, प्रेट वेयर जो होता है, जो हम रेडी टू वेयर कपड़े पहनते हैं, फास्ट फैशन जिसको हम बोलते हैं, अलग अलग फील्ड होते हैं. एंड फैशन डिजाइन में भी इट्स नॉट कि सिर्फ कपड़े हैं, राइट? यू हैव शू डिजाइन, यू हैव एक्सेसरी डिजाइन, यू हैव बैग्स, ज्वेलरी डिजाइन, क्लोथ्स. देर आर अ लॉट ऑफ फील्ड इन फैशन, राइट? तो पहले आपको पता करना है कि आपको क्या करना है. और जब आप जो भी कलेक्शन बना रहे हैं, पहले यू स्टार्ट विथ अ मूड बोर्ड. फॉर एग्जाम्पल, जैसे अगर मुझे चाहिए कि मैं, चलो फॉर एग्जाम्पल, आई टेक इंडियन हेरिटेज एज माई थीम, एंड आई वॉन्ट टू डू लहंगाज, एंड आई वॉन्ट टू डू इंडियन वेयर फॉर एग्जाम्पल. तो हम एक मूड बोर्ड बनाते हैं जिससे हम स्टार्ट करते हैं. उसमें हम कम से कम, नहीं तो 500,000 डिजाइन हमको रिसर्च करना पड़ता है. यू रिसर्च योर ट्रेंड, जो कलर्स हैं सीजन के, इसमें काफी डिटेलिंग होती है, कलर्स वालर्स वो सब आपको डिटेल में रिसर्च करना है. यू हैव टू रिसर्च अबाउट डिजाइनर्स, एंड ऑल्सो आपको अपना स्टाइल थोड़ा सा पता होना चाहिए, क्योंकि यू कैन नॉट कॉपी एवरी डिजाइनर, वो चीज बनेगी भी नहीं. आपको अपने मन से जो पसंद है वो करना है. सो एंड ऑल्सो आपको ये माइंड में रखना है कि ये गार्मेंट्स आपको सेल भी करने हैं, राइट? ऐसा, क्योंकि बहुत लोग होते हैं, बहुत डिजाइनर होते हैं जो उनको अपना डिजाइन पसंद होगा, बट यू हैव टू ऑल्सो मेक इट कमर्शियल, बिकॉज यू हैव टू मेक मनी एट द एंड ऑफ द डे ऑल्सो टू अर्न अ लिविंग. सो आफ्टर वो मूड बोर्ड बनते हैं, देन यू विल पुट वॉट एवर, देन उसमें से यू स्टार्ट डिराइविंग डिजाइन. फिर आप जैसे अगर 12 पीस की कलेक्शन बना रहे हैं, तो आप समझो 100-200 डिजाइन आप डिजाइन करते जाओगे कलर्स. फिर उसमें से आप शॉर्टलिस्ट करके, चेंजेस करके, उसके बाद जो कि है आप फैब्रिक सिलेक्शन करते हो अपने कलर्स, अपने कलर बोर्ड, मूड बोर्ड के हिसाब से. उसके बाद जो है आपको डिसाइड करना है कि आप प्रिंट्स में जा रहे हैं, कि आपको एम्ब्रॉयडरीज करनी हैवी करना है, आपको डे टू डे वेयर में बनाना है, कि आपको लहंगाज और हैवी पीसेस बनाने हैं. फिर एक बार ही आपकी सैम्पलिंग होती है, उसके बाद जो कि है वो टेलर्स, आप हमको जैसे कॉलेज में हमने खुद से बनाया है, सो आप सब ड्राफ्टिंग करेंगे एवरीथिंग, और गारमेंट को आप एक कच्चे फैब्रिक पे पहले बनाएंगे बिफोर यू गिव इट साइजिंग, ये वो, इसमें बहुत डिटेल है जो कि. और फिर उसके बाद जो है फाइनल पीस बनता है, उसके बाद मॉडल फिटिंग्स होती है, एंड उसके बाद वो रैंप पे आता है. गर्ल्स लाउंज, इमेजिन दैट. अभी इश्नीत भी बता रही थी हमें, तभी लाइक इट्स सच अ लॉन्ग प्रोसीजर, उनको बताने में इतना टाइम लगा है. नाउ यू कैन इमेजिन जब वो एक्शन में होता होगा, सो हाउ डिफिकल्ट एंड हाउ मच हार्ड वर्क इट वुड रिक्वायर, राइट? हमें लाइक द क्वेश्चन वॉज इट सेल्फ, राइट, दैट आई गॉट फ्रॉम यू, कि जो हमें रैम्प में दिखता है या जो मार्केट में डमीज ने पहना होता है, बस वो है फैशन डिजाइनिंग, बट देर इज सो मच ऑफ टाइम, हार्ड वर्क, एफर्ट्स इन टू इट, राइट? इश्नी दीदी, तो अगर एक पीस है जो आपने कुछ नया डिजाइन करा, अप्रोक्सीमेटली कितना दिन उसमें लगता है? अभी डिपेंड करता है, जैसे अभी मेरी जो न्यू नाइट सूट की कलेक्शन बनी, उसको कलेक्शन, देखो कलेक्शन बनाने में 10 दिन भी लग सकते हैं, 1 महीना भी लग सकता है, 3 महीने भी लग सकते हैं, 6 मंथ्स भी लग सकता है, वो अपने ऊपर डिपेंडेंट है. बट जैसे अभी मेरे नाइट सूट की डिजाइन है जो मास प्रोडक्शन में बनते हैं, जो कि काफी क्वांटिटीज में बनते हैं, तो उनको हमको ऑब्वियसली थोड़ा सोच समझ के बनाना पड़ता है. ऐसा नहीं है कि मैं वन पीस बना के बेच सकती हूँ. तो वन पीस जैसे बनाना होता है, आप वन पीस बना के 2-3 दिन में भी बना के आप सेल कर सकते हैं. बट जैसा जो मेरा लाइन ऑफ वर्क है, पहले मुझे इलास्ट्रेट करने में कम से कम 10-15 दिन जाते हैं, फिर उसके प्रिंट्स बनाने में और 5-6 दिन जाते हैं. ऑल्सो बिकॉज राइट नाउ आई एम अ सिंगल हैंडेड पर्सन हैंडलिंग अ लॉट ऑफ थिंग्स, सो डिजाइन प्रोसेस इज कम्प्लीटली डन बाय मी, तो थोड़ा और टाइम जाता है. आगे आगे बढ़ के जैसे मैं और लोगों को हायर करूंगी, तो वो प्रोसेस थोड़ा फास्ट हो सकता है मुझे, क्योंकि सिर्फ सुपरविजन करना होगा उसमें. बट अभी मेरे जो लेटेस्ट नाइट सूट का कलेक्शन है, वो बनने में अबाउट 3-4 मंथ्स लगे हैं फ्रॉम स्क्रैच. बट अभी वो कलेक्शन जैसे कि है, मैं अभी कभी भी 10 साल के बाद भी आके मुझे कोई पूछेगा कि मुझे ये वाला प्रिंट चाहिए और ये डिजाइन, मेरे पास आई कैन मेक इट, बिकॉज सब इन हाउस बनता है मेरे.
गर्ल्स सी लाइक कैन नाउ इमेजिन राइट नाउ इश्नी एंड ऑल्सो जब इश्नी दी बता रही थी तो मैंने एक चीज नोटिस करा दैट दी बोल रही है कि बहुत दी सुपरवाइज करेंगी व्हेन शी विल हैव अ टीम राइट सो यू कैन इमेजिन दैट हमें सिर्फ फैशन डिजाइनर का नाम पता होता है बट इट इज नॉट ओनली फैशन डिजाइनर इन्वॉल्व इन द होल प्रोसेस रादर देर आर मेनी पीपल रादर इट्स अ होल बिग टीम इन्वॉल्व इन दैट Right. Abhi, I already have a team. I'll tell you all a little about my team. So I head the design section. Uske baad I have two girls jo hemming, finishing, ye sab karte hain garments ki. Mere paas do tailors hain jo cutting karte hain, patterns banate hain, uska sab sampling ke liye. Fir I have 4 to 5 people jo ki stitching karte hain wo garment ka, kyunki cutting karke aapko of course usko join karna hai. और एम्ब्रॉयडर्स का अलग टीम है मेरा मशीन एम्ब्रॉयडरी की अलग टीम है और प्रिंटिंग और सब मेरा आउटसोर्स होता है सो दिस इज अ लिटिल बिट अबाउट माय स्मॉल लिटिल टीम फॉर नाउ बट बाकी एज यू एक्सपैंड आपकी टीम बढ़ती जाती है एंड यू हैव अ लॉट मोर गोइंग ऑन यू नीड मार्केटिंग यू नीड सोशल मीडिया आजकल सोशल मीडिया बहुत इंपॉर्टेंट है ऑल्सो तो ऐसे करके करके बहुत टेंजेंट्स हैं इसमें वाह सो ये तो अभी तक इश्नी आप जो स्टोरी बता रहे थे वो एक जनरल की चीजें होती कैसे हैं लाइक आई रियली वांट टू नो कि आप में ये कब आया इंटरेस्ट कि आपको इस फील्ड में आना है मतलब दैट व्हेन वाज द फर्स्ट टाइम दैट यू डिसाइडेड दैट यू विल गो इनटू दिस फील्ड सो आई डोंट एक्सेप्ट दिस बट आई हैव ऑब्वियसली ऑलवेज मैंने अपनी मम्मा को हमेशा ये फील्ड में देखा है सो मैं बचपन से I've always been an artist. I've loved to draw. I've always taken art as my subjects. I've painted a lot in my life. So secretly, मुझे बचपन से fashion design पसंद है. मैं बचपन में भी, you know, matching rubber bands, clips, अपना सब match कर करके use करती थी. This is just a little fun fact about me. And फिर जब मेरा fashion designing actually लेने का time आया, you know, हम वो age में होते हैं जो हमको नहीं करना होता, जो हमारे parents कर रहे हैं. सो मैंने बोला नहीं मुझे फैशन डिजाइन बिल्कुल नहीं पसंद है मुझे तो करना ही नहीं है एंड मुझे प्रोडक्ट डिजाइनिंग करना था बट जब मैं एक्चुअली कॉलेज में गई और देखा कि भाई प्रोडक्ट डिजाइन में क्या क्या है मैं एकदम डर गई और एडमिशन्स चालू हो चुके थे सो आई वाज लाइक अब मैं एक साल तो नहीं वेस्ट करती हूँ बट देन राफेल्स केम टू माई रेस्क्यू एंड इट्स अ ग्रेट कॉलेज तो फिर मैंने एक्सेप्ट करके फैशन डिजाइन लिया एंड तब से मैंने एक्चुअली 11th 12th में भी एज अ सब्जेक्ट मैंने आईएससी किया है जो है दिल्ली बोर्ड उसमें मैंने फैशन डिजाइन भी लिया था सो मैं फैशन डिजाइनिंग एक्चुअली मतलब मैं मम्मा के साथ हमेशा बैठ के देखती थी वो क्या कर रहे हैं मैं ड्रॉइंग्स उनकी देखती थी साथ साथ में ड्रॉइंग करती रहती थी गारमेंट्स तो एक्चुअली सीक्रेटली मुझे बचपन से बहुत ही पसंद है एंड इट्स इनबॉर्न जो कि मेरी दादीज और सब है वो लोग भी सब निटिंग विटिंग उनका हाथ सब इसमें है सो आई गेस थोड़ा मेरे में इनबॉर्न भी है बट इट्स नॉट नेसेसरीली अ लॉट ऑफ मतलब स्किल अगर आपके पास है आप उससे भी लर्न करके बन सकते हैं फैशन डिजाइनर इश्नी दी दिस इटसेल्फ ब्रिंग्स मी टू द नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे आपने बोला कि वो चीज कहीं ना कहीं शायद क्योंकि आपकी फैमिली में आपने वो बचपन से देखा है सो यू ऑटोमेटिकली गॉट योर इंटरेस्ट इन दैट अगर किसी की फैमिली में नहीं है व्हाट डू यू थिंक मतलब कैसे आइडेंटिफाई करेगा कि ये पर्टिकुलर स्किल्स उसमें है सो दैट पर्सन कुड बी फैशन डिजाइनर या उसको वो परस्यू करना चाहिए मतलब वो क्या इंटरेस्ट या पॉइंट ऑफ स्किल्स हो सकते हैं सी आपको पहले तो अगर ड्रॉइंग पसंद है एंड यू आर गुड एट आर्ट यू फील लाइक यू आर गुड एट आर्ट दैट इज वन दैट इज अ वेरी बिग थिंग विच इज बिकॉज स्केचिंग के बिना फैशन डिजाइनिंग नहीं कर सकते हैं बिकॉज बेसिक स्केचिंग आपको चाहिए और बाय स्केचिंग आई डोंट मीन यू हैव टू बी एम एफ हुसैन बट आपको बेसिक मतलब आना चाहिए जैसे अभी कॉलेज में हम आप जब हम डमीज बनाते हैं क्रोकीज बनाते हैं ड्राइंग करते हैं उसकी तो फैशन में इट्स नॉट कि आप ह्यूमन फिगर्स बनाओ आपको अपने प्रपोर्शन से जो आपको चाहिए बट बेसिक थोड़ा नैक आपको अगर आर्ट का होए ड्राइंग का होए कलर्स का होए तो ये मतलब आप 7th 6th 7th स्टैंडर्ड से थोड़ा आपको पता मतलब चल जाता है कि भाई मुझे ये फील पसंद है ऑल्सो बहुत सी लड़कियों को यू नो बहुत मतलब मजा आता है देखते हैं एक्टर्स को देखते हैं वो तो थोड़ा सा आपको इनसाइड आएगा अपने में इनसाइड आएगी कि ओके मुझे ये फील्ड में थोड़ा करना है
बट मेनली आप अगर ड्राइंग और सब में स्ट्रांग हैं और आपको लगता है कि मैं स्केचिंग कर सकती हूँ तो वो आप डायरेक्शन ले सकते हैं। ओके अच्छा, तो अगर एक बार कोई डिसाइड कर लेता है कि उसे इस फील्ड में जाना है, तो आप क्या सजेस्ट करेंगे, मतलब आफ्टर 12th या आफ्टर 10th उसको किस तरीके से अपना मोड ऑफ एजुकेशन कंटिन्यू करना चाहिए, ताकि फिर वो उसी फील्ड में या उसी पर्टिकुलर प्रोफेशन में फिर खुद को पॉलिश कर सके? अभी फैशन डिजाइन में ऐसा है कि शॉर्ट कोर्सेज भी बहुत होते हैं। मेरा आई स्ट्रांगली बिलीव कि अगर आपको सिर्फ फैशन डिजाइन आज के टाइम में बहुत ज्यादा टफ हो गया है, बिकॉज बहुत ज्यादा कंपटीशन भी हो गई है और लोगों को एक नामचीन डिजाइनर के पास जाना पसंद होता है, राइट? अभी यस, बहुत बिकॉज ऑफ इंस्टाग्राम एंड सोशल मीडिया छोटे छोटे ब्रांड्स को भी रिकग्निशन मिल रही है, बट वहां पे अपना जो कि है नाम बनाना, उसको थोड़ा टाइम लगता है, प्लस थोड़े स्ट्रगल्स होते हैं इस फील्ड में। ऐसा नहीं है, मेरी मम्मा का 30 इयर्स का एक्सपीरियंस होने के बावजूद भी मेरा, जैसे मैं हूँ, मैं वेस्टर्न करती हूँ, मेरा थोड़ा मॉडर्न है, मेरी मम्मा इंडियन करती है, सो क्लाइंटल होने के बावजूद भी मुझे थोड़ा डिफिकल्टीज आता है। एंड दूसरी बात ये है कि आपको थोड़ा एक्सपीरियंस चाहिए ही चाहिए इस फील्ड में। सो मेरा सजेशन है कि आप डेफिनेटली अपना स्टडीज नहीं छोड़ना इसके लिए, अपनी स्टडीज आप परस्यू कीजिए, एक डिग्री बहुत जरूरी है, आप अगर डिग्री ले सकते हैं आप एक डिग्री लीजिए और फिर ये फुल टाइम कर सकते हैं आप। ये फैशन डिजाइनिंग एक ऐसी चीज है, अगर आपको पसंद है सो आप ऑल्सो अपना मतलब एक्सपीरियंस से थोड़ा सीख सीख के, देख देख के, कोई बुटीक में काम कर करके भी सीख सकते हैं। ये ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको भाई 5 इयर्स स्टडी करना, यस फॉर्मल एजुकेशन फॉर इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, बट ऐसा नहीं है कि आप 5 इयर्स स्टडी करेंगे, मास्टर्स करेंगे तो ही जाके आपको मिलेगा। अभी मैंने मास्टर्स किया मिलान में, मैं वहां गई, मुझे लगा जॉब मिलेगा, बट मुझे जॉब नहीं मिला। एंड में मैं वापस आई और मैंने जो एक्सपीरियंस से सीखा मैं वही अभी यूज करती हूँ। सो आप, यस देर आर लॉट्स ऑफ कॉलेजेस इंडिया में, बहुत अच्छे अच्छे कॉलेजेस हैं, हमारे निफ्ट है, NID है, BD सोमानी है, बहुत सारे कॉलेजेस हैं, दिल्ली में पर्ल भी है, सो बहुत सारे कॉलेजेस हैं जिसमें कि आपको फॉर्मल एजुकेशन मिल सकता है, बट आप ये एक साइड पे भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप फुल टाइम ये करो। अच्छा, तो इसका मतलब सो गर्ल्स यू कैन नोट राइट, लाइक दी सेड दैट डेडिकेटेड कोर्स ठीक है वो होता है, बट इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव दैट इंटरेस्ट इन दैट. तो अगर इंटरेस्ट होगा तो आप वो खुद से वो चीजें सीख सकते हो, जैसे दी ने मेंशन किया तो आप छोटे छोटे कोर्सेस करके आप आगे बढ़ सकते हो. ऑल्सो इशनी दीदी, आपने बोला कि चैलेंजेस होते हैं, स्ट्रगल्स होते हैं, तो एक फैशन डिजाइनर बनना या फिर एक फैशन डिजाइनर बनकर क्या अलग अलग टाइप के चैलेंजेस होते हैं, या आपको क्या क्या चैलेंजेस आए, मतलब इन जनरल और पर्सनली आपने क्या चैलेंजेस फेस करे? इन पर्सनली भी, जैसे अभी अगर पहले जॉब्स ढूंढना काफी डिफिकल्ट है, बिकॉज आपका स्किल सेट बहुत, एक स्किल सेट बहुत इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि आजकल जैसे मैंने समझाया कि बहुत ज्यादा लोग हैं जो कि ये फील्ड में जाना चाह रहे हैं, क्योंकि हमको बाहर से ये सब बहुत ग्लैमरस लगता है, बट एक्चुअली ये इतना ग्लैमरस वर्ल्ड है नहीं, इसमें काफी स्ट्रगल्स भी हैं। यस, एक बार ही आपका नाम बन जाता है तो आपको बहुत मतलब डेफिनेटली पैसे आएंगे, सब कुछ होगा, फेम मिलेगी, बट वो लेवल तक पहुंचने के लिए काफी स्ट्रगल्स होती हैं। जॉब्स में बहुत से टाइम आपको 7 to 8 thousand के ऊपर नहीं मिलेगा फॉर काफी सम टाइम, जो कि आजकल जैसे एक्सपेंसेस है वो सब है, वो टफ हो जाता है उतना सैलरी में वर्क करना, राइट? तो काफी लोग हैं, जैसे हमको फैमिलीज भी देखनी होती है, सब कुछ करना होता है, सो एक वो है। दूसरी बात, पर्सनली जैसे टाइमलाइंस बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्लाइंट्स को प्लीज करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये सब काफी चीजें हैं, लेबर से डील करना पड़ता है, सो समटाइम्स एज गर्ल्स डीलिंग विद लेबर्स, टेलर्स, एम्ब्रॉयडर्स, इट गेट्स लिटिल डिफिकल्ट, और इसमें काफी सारी फील्ड्स मतलब काफी सारी चीजें हैं जो टफ भी हैं
ऑफ कोर्स एंड में जब आप देखते हो मेरा जो गारमेंट आपने यू नो ड्रॉ किया है वो लाइफ में आता है तो बहुत खुशी होती है एंड यू फील लाइक वाओ आई हैव अचीव्ड समथिंग। एंड कोई जब आपको अप्रिशिएट करता है, आपके डिजाइन को अप्रिशिएट करता है, आपको बहुत मतलब अच्छा लगता है। बट जब कोई डिमीन करता है आपको, कोई बुरी चीजें बोलता है आपकी डिजाइन के लिए, उसमें भी आपको बहुत खराब लगेगा। और ये बहुत बारी हो चुका है, और हमारे जैसे कॉलेज में हमारे टीचर्स ने हमको काफी बारी फेल किया है बहुत चीजों, बट उसकी वजह से हम बेटर भी होते हैं। सो वो बहुत एक इम्पॉर्टेंट चीज है। क्रिटिसिज्म इज वेरी इम्पॉर्टेंट एंड क्रिटिसिज्म मिलेगा आपको ये फील्ड में, क्योंकि डिजाइन एक ऐसी चीज है जो मुझे जो पसंद आएगा वो शायद दूसरे आदमी को नहीं पसंद आएगा और वो तीसरे आदमी को शायद पसंद आएगा। सो इट्स वेरी सब्जेक्टिव। सो आपको क्रिटिसिज्म भी मिलेगी एंड कभी कभी बहुत हर्टफुल क्रिटिसिज्म मिलेगी, बट दैट इज इम्पॉर्टेंट। एंड ये फील्ड में ये सब होता है, काफी चीजें होती है, बट यस इट्स अ वेरी फन फील्ड। अगर आपको पसंद है यू शुड डेफिनेटली टेक इट अप एंड यू नो गो फॉरवर्ड विथ इट। देयर इज नो हार्म इन ट्राइंग। अभी मेरे क्लास में बहुत थे जो केमिकल इंजीनियरिंग करके 10-12 सालों के बाद उन्होंने फैशन डिजाइन की है। सो ये एक पैशन भी है। अगर आपको पैशन है और आपको इतना पसंद है सो आप डेफिनेटली कर पाएंगे एंड यू विल बी एबल टू सक्सीड इन दिस। आपने अभी क्रिटिसिज्म और एप्रिसिएशन की बात करी, तो वो तब है जब आपके डिजाइन्स बाहर आ गए, लोगों ने देखे। आई एम क्यूरियस टू नो एंड आई ऑल्सो हैड अ क्वेश्चन ऑन दिस दैट कभी ऐसा हुआ है कि शेयर करने से पहले आपको सेकंड थॉट आया हो कि क्या मुझे शेयर करना चाहिए, लोग कुछ कहेंगे तो नहीं, या ये क्या दिखाने लायक इतना अच्छा है या नहीं है? क्या कभी ऐसे थॉट्स आते हैं और क्या मतलब क्या प्रोसेस चलता है उस टाइम? अभी ये जो है जब आप डिजाइन प्रोसेस पे काम कर रहे होते हैं सो ऐसा है कि यस आपको अपने ऊपर बहुत डाउट्स आएंगे। एज अ डिजाइनर बहुत ज्यादा डाउट्स आएंगे कि नहीं मैं ये करूं, नहीं अच्छा है, ये नहीं अच्छा है, बट एंड में आपको अपना माइंड मेकअप करना है कि ओके आई एम कॉन्फिडेंट एंड आई नो आई कैन डू इट एंड यस दिस डिजाइन विल बी नाइस एंड आई विल रॉक इट एंड यू हैव टू जस्ट गो विथ योर इंस्टिंक्ट एंड जस्ट यस आई गेस। बट डाउट्स बहुत आते हैं अपने आप पे कभी कभी, ये कलर स्कीम अच्छी है, ये एम्ब्रॉयडरी अच्छी है ये, और बहुत बार ऐसा भी होता है कि आपको ड्रॉइंग में कुछ बहुत ज्यादा अच्छा लगे एंड आपको लगे यस ये मतलब आई हैव एस्ड दिस डिजाइन, बट जब वो डिजाइन लाइफ में आता है, बन के आता है, आपको लगेगा कि ओ नो मैंने क्या किया, ये तो दो कलर्स अच्छे ही नहीं लग रहे हैं। सो ये चीजें भी होती हैं इस फील्ड में, बिकॉज जब इसके लिए सैम्पलिंग और सब बहुत जरूरी है इसमें, सैम्पलिंग इसके लिए हम ये रीजन की वजह से सैम्पलिंग करते हैं, देखते हैं कि ये दो कलर्स, ये दो फैब्रिक्स या ये चार फैब्रिक अच्छा लग रहा है कि नहीं। काफी बार आपको जो चाहिए वो एकदम से निकल के भी नहीं आता, उभर के नहीं आता है जो कि हमको चाहिए, बट आपको ये रिस्क तो लेना ही है एंड यू हैव टू गो विथ योर इंस्टिंक्ट। और अभी आपने सैम्पलिंग की बात करी, तो जब भी कोई डिजाइन आपको बनाना है या मतलब वो कैसे होता है, वो आप कैसे उसे सोचते हैं या वो कैसे क्रिएट करते हैं लाइक मतलब? तो जैसी मैंने फर्स्ट में बोला था, पहले आप एक टॉपिक डिसाइड करेंगे। जैसे अभी मैंने जो अपने कॉलेज के फाइनल जो मेरी कलेक्शन थी उसके लिए मेरा जो टॉपिक था वो था मंडलास, जो आपकी बेडशीट पे है पीछे मंडला ही है या जो आपका वॉल है। सो मेरा था मंडलास एंड क्रीचर्स लाइक यूनिकॉर्न्स, मर्मेड्स, दीज काइंड ऑफ क्रीचर्स। तो पहले आप एक मूड बोर्ड बनाते हैं जिसमें कि आप बहुत सारे रिसर्च करते हैं, बहुत सारा रिसर्च जाता है एंड रिसर्च में आपको जो इमेजेस आपके टॉपिक के हिसाब से पसंद है। सो से अगर आपका टॉपिक है ताजमहल फॉर एग्जाम्पल, सो आप ताजमहल की बहुत सारी रिसर्च करके इन डेप्थ में डिटेल निकालेंगे, ऐसे नहीं कि सिर्फ एक ताजमहल से हो जाएगा। तो आपको रिसर्च करनी है कि अंदर पेंटिंग्स कौन सी हैं, उसका आर्किटेक्चर क्या है, ताजमहल के कलर्स क्या हैं और अंदर उनकी क्या डिटेलिंग है, आगरा की क्या हेरिटेज है, वहां के क्या कपड़े हैं, इसमें बहुत डेप्थ
का डिटेल जाता है, एक बार ही आपकी रिसर्च होती है, फिर आपके मूड बोर्ड्स बनते हैं पिक्चर्स से, वो पिक्चर्स से आप देख के थोड़ा अपना माइंड लगा के एम्ब्रॉयडरीज क्रिएट करते हैं। जैसे मैं सपोज ताजमहल की जो अंदर की पेंटिंग्स है उसमें से कुछ उठा करके उसका ड्राइंग करूं, उसका आर्टवर्क करूं और एम्ब्रॉयडरीज करूं, प्लेसमेंट करूं। फिर आगरा की हेरिटेज के हिसाब से मैं सिलोएट्स जो कि हैं गारमेंट्स वो लूं, उस वो तरीके का पूरा प्रोसेस होता है, वो प्रोसेस चलता है। और फिर एक बार ही आपके पास कलर्ड स्केचेस हैं, फिर आप जाते हैं अपने फैब्रिक्स और सब चूज करने कि मुझे ओके सिल्क में बनाना है या मुझे कॉटन में बनाना है, फिर आप वो सब चूज करते हैं। और उसके बाद जो है एक बार ही सब सैम्पलिंग होता है एम्ब्रॉयडरीज, एम्ब्रॉयडरीज में आप जैसे चूज करेंगे कि ओके मुझे मिरर वर्क करना है ये टाइप में या मुझे आबला का वर्क करना है, ऐसे बहुत सारे टाइप्स के डिफरेंट डिफरेंट वर्क होते हैं। उसके बाद जो करती है सैम्पलिंग करके फिर वो एक्चुअली में स्टिच होता है पीस। सो ये है प्रोसेस। इतना जैसे आप बता रहे हैं ऐसे लगे आई कैन अंडरस्टैंड, इट इज सो डिफिकल्ट एंड इट रिक्वायर्स सो मच ऑफ हार्ड वर्क, बट वो क्योंकि शायद जो भी उस प्रोफेशन को चूज करेगा वो एक्चुअल में वो पैशनेट होगा उस चीज के लिए, तो वो ऑटोमेटिकली शायद उसे वो सब चीजें बहुत ज्यादा एफर्टफुल नहीं लगेंगी या फिर उसे बहुत पेनफुल नहीं लगेंगी, क्योंकि फैशन डिजाइनिंग इतना ईजी और इतना ग्लैमरस नहीं है जितना ये हमें बाहर से लगता है कि बस अच्छे से हमने कपड़े देख लिए कहीं डमीज में टगे हुए या हमने कुछ मॉडल्स को पहने हुए देखा है, रैम्प वॉक्स देखी है, मॉडलिंग शोज देखे हैं, तो उतना इजी नहीं है। आपको कैसा लगता है? अच्छा पहला क्वेश्चन, आपको ये फील्ड क्यों अच्छा लगता है और जब आप काम करते हैं सो हाउ डू यू फील, मतलब वो क्या फीलिंग्स होती है? मुझे जैसे मैंने बताया बचपन से बहुत पसंद है, आई रियली लाइक टू ड्रेस अप, आई लाइक टू, मैं बचपन में भी मतलब आई एम अ वेरी गर्ली गर्ल, आप आई ऑलवेज लाइक ऑल थिंग्स फैशन। बट यस, जो मेरी फॉर्मल एजुकेशन थी उसमें मैंने बहुत कुछ सीखा एंड आई एम अ प्लस साइज गर्ल, आई एम अ कर्वी गर्ल, तो ऑल्सो मैंने अपना जो है स्टाइल सीखा है। बिकॉज हम जैसे रैंप वॉक पे देखते हैं सब पतली पतली लड़कियां, ये रियल लाइफ में तो नहीं होता है, सब टाइप के बॉडी साइजेस सब होते हैं। सो जब आप डिजाइन कर रहे हैं ये बहुत इम्पोर्टेंट है आपको रखना कि आप सिर्फ पतली लड़कियों का माइंड में रख के नहीं कर सकते, आपको सब टाइप की लड़कियों को या बॉयज को जो है सब टाइप का सोच के आपको फिर डिजाइन करना है, ये बहुत इम्पोर्टेंट है आज के टाइम में। बिकॉज बींग रियल इज वेरी इम्पोर्टेंट टूडे, यू कैन नॉट गो बाय द ग्लैम ऑफ इट। एंड या सो फैशन जो है मेरे को बचपन से पसंद है, मेरी मम्मा हमेशा बहुत फैशनेबल रही हैं, मेरी दादीज, मेरे फैमिली में सब आदमी लड़के, तो आई गेस मैं बड़ी हुई हूँ सबको देख के टिप टॉप रहते हुए, तो वो एक चीज है जो मुझे ड्राइव करता है। और अभी भी जैसे मैं घर पे भी ऐसे ही नहीं बैठती, मुझे मतलब मेकअप या कुछ भी नवी नवी चीजें ट्राई करना, नवे नवे क्लासेस लेना मुझे जस्ट पसंद है। सो ऑल्सो सेल्फ एजुकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, जो कि है आप आजकल यूट्यूब है, आजकल सोशल मीडिया है, बहुत चीजें हैं जिससे आप लर्न कर सकते हैं, तो आप अपने आप, आपको पे करने की भी जरूरत नहीं, आप यूट्यूब में टाइप कीजिए और आपको बहुत वीडियोस मिलेगा जिससे आप लर्न कर सकते हैं नवी नवी चीजें। मैं आज भी मतलब मैं ऑलरेडी अभी 8-9 ईयर्स से कर रही हूँ, ये स्टडी किया है, वर्क किया है, लेकिन अभी भी आई फील लाइक मैं बहुत पीछे हूँ, मैं अभी भी सीखती रहती हूँ, बिकॉज सेल्फ लर्निंग इज वेरी इंपॉर्टेंट। So well said, girls. Like Ishni Didi said, like learning never stops and self learning is very important. Like उन्होंने अभी बोला ना, she is already there in this field for last 8 or 9 years, but even today she is on that path, learning, learning and learning, and that is such a good thing to take back with us that self learning is very important and learning never stops. And And it's not only in fashion design, it's in any field that you choose to do or you want to take it forward. You have to keep self-education, educating yourself. Keep your eyes open, keep your ears open. Just notice, look around. Those things are very important. yes
इशनी दी, अभी आप जैसा बोल रहे थे कि आपने बचपन से वो सब चीजें अपने आसपास देखी हैं और आप इतने साल से एक्टिव हो, अपनी जर्नी के बारे में कुछ बताइए। वो मतलब किन डिजाइन्स के साथ आपने, जैसे अभी करेंटली जो मैंने अभी कॉन्वर्सेशन से सुना, अभी आपने नाइट सूट्स वो सब लॉन्च करा, तो हाँ जी। पहले वो कैसे कैसे ट्रांसफॉर्मेशन आया, या आपने किस किस टाइप का काम करा है? मैंने देखो ऑनेस्टली मैंने ये फील्ड में सब टाइप के काम किए हैं, क्योंकि कॉलेज में आपको जब 3 साल सिखाते हैं सो आपको रेडी टू वेयर जो कि हम रोज पहनते हैं, नाइट वेयर, लॉन्जरी, मेंस वेयर, किड्स वेयर, आप सब सीखते हैं। बट फिर आपको डिसाइड करना है क्या आपको पसंद है। अभी मुझे किड्स वेयर और वुमेन्स वेयर बहुत पसंद है, एंड मेरा जो है साइड का हॉबी, जो मेरा पैशन है वो है ग्राफिक डिजाइन। मेरा स्ट्रॉन्ग फील्ड डिजाइनिंग सिलुएट्स नहीं है, तो मैं, मुझे सिलुएट्स मतलब पर से बनाना इतना अच्छा नहीं लगता है, जो कि है अलग अलग एक्सपेरिमेंट करना, इंडियन या इंडो वेस्टर्न या जो भी, मैं उतना एक्सपेरिमेंट नहीं करती। बट मैं प्रिंट्स के साथ जो कि है बहुत एक्सपेरिमेंट करती हूँ, बिकॉज मुझे ड्राइंग बहुत पसंद है, मुझे ग्राफिक डिजाइन बहुत पसंद है। इसके लिए जो कि है मैंने वो डेवलप किया है जो कि मैं बेसिक सिलुएट्स में करती हूँ। फॉर एग्जाम्पल टी शर्ट्स, शर्ट्स हो गए, आपकी शॉर्ट्स हो गई, पैंट्स हो गए, नाइट सूट्स हो गए, जिसमें जो कि है सिलुएट कॉन्स्टिट्यूशन बहुत ज्यादा नहीं है, बट मैं उस पर अलग अलग एम्ब्रॉयडरीज, अलग अलग प्रिंट्स ड्रॉ करती हूँ, और उसको बेसिकली मैं अपने ग्राफिक डिजाइन को जो है, जो वो मेरा मेन फोर्टे है, मेरे कलर्स जो है वो मेरा मेन फोर्टे है, उसको मैं कन्वर्ट करती हूँ ऑन बेसिक सिलुएट्स टू मेक इट लुक डिफरेंट। सो इसलिए मैंने नाइट सूट्स का किया है, तो जो कि मेरे प्रिंट्स है वो आपको दिखेंगे नहीं मार्केट में, क्योंकि मैं हर एक मोटिफ ड्रॉ करती हूँ और वो मोटिफ को मैं कन्वर्ट करती हूँ, ताकि मेरे क्लाइंट को भी लगे यस मैं आई एम पेइंग फॉर दिस एंड दिस इज वैल्यू फॉर मनी। बिकॉज आपको बुरा लगेगा राइट, कि आप कुछ बना रहे हैं और वो पूरे मार्केट में मिल रहा है और फिर मैं इतना पे कर रही हूँ, तो आपको अपसेट लगेगा कि ये तो इतना कॉमन है। प्लस मैं एक ब्रांड बनाने की कोशिश कर रही हूँ, सो you have to be different and you have to stand out from the others. And for me, जो है मेरे prints हैं, जो मेरा strong forte है, और उसमें मैं सीखती रहती हूँ, उसमें मैं अलग अलग चीजें करती हूँ, so that is my forte and that's why I've done night suits, because my prints stand out well with night suits. Wow, that is so much of learning, like how you have yourself defined your niche, और कहीं कैसे आपने चीजों को कहीं ना कहीं, like you have made it your strength and that is I think USP जिसे कहते हैं, तो yes, और means that is so great and so motivating girls to learn from Ishnee Didi, the way she is telling about her journey, how she identified her interest and how she is carrying it forward. And with this I will open the space for everyone. You can raise your hands, you can write on the chat box if you have got questions. I'll invite you one by one and we will have questions. You can raise your hands. Also, I would love if you people write the questions on the chat box so that we can take both simultaneously, because I would not be able to invite many people, right? Okay, we'll start with Fizza. Yes, Fizza. Yes, Ishnee Didi. When lockdown is come in our country, I see in a show when fashion designer is come. So when lockdown is come in India, so many problems people's face. So I want that, which type of problems you faced in lockdown? Okay, that's a very, very nice question that you've asked. You are on mute, Ishnee Didi. Yes. Am I fine now? Yeah. Sorry. So that's a great question that you've asked, Fizza. It's amazing. Lockdown हमारे लिए भी बहुत tough था, बहुत हमको hit हुआ. But initially मैंने help किया अपने savings में से, अपने workers को दिया, because मैं जो की हूँ, मेरी छोटी team है, मेरे 20 लोगों की टीम है, सो थैंकफुली भगवान ने मुझे स्ट्रेंथ दिया, स्टैमिना दिया, मेरे क्लाइंट्स ने मुझे बहुत हेल्प किया, सो मैं उनको सपोर्ट कर सकी। बट यस, काफी महीने थे जो मेरा काम एकदम स्टैंडस्टिल पे था, बट
आई फॉट इट आउट एंड मैंने जो की है ग्राफिक डिजाइन से अपना काम बढ़ाया, क्योंकि सब होम से था और सोशल मीडिया इतना ज्यादा बढ़ रहा है। तो आप लोग मेरे पेज, अगर आप लोग इंस्टाग्राम पे आप लोग मेरे पेजेस को देख सकते हैं, मेरा जो लॉकडाउन बेबी था उसमें मैंने कार्टूनाइजेशन चालू किया लोगों की फोटोज पे, एंड मैंने इलास्ट्रेशन चालू किया कीपिंग फेसेस रियल। इनिशियली इट वॉज वेरी डिफिकल्ट, लेकिन मैंने अडेप्ट किया। आपको अडेप्ट करना बहुत जरूरी है विद द सिचुएशन। ये जो लॉकडाउन हुआ वो सबके लिए फर्स्ट टाइम था, ऐसा किसी ने लाइफ में सोचा नहीं था होगा। मॉनिटरली फाइनेंशियली लोगों को बहुत इश्यूज हुए हैं, हमारे बहुत से वर्कर्स हैं जो उन्होंने अपना जॉब लूज किया है क्योंकि काम नहीं है, इनकम नहीं है। और हम जो जो मतलब हमारी जो टीम्स है, हम भी कुछ नहीं कर सकते क्योंकि आगे से हमको नहीं आ रहा है। बट यस, मैंने सितंबर अक्टूबर तक अडेप्ट किया और इलास्ट्रेशन के थ्रू जो भी मेरी इनकम आ रही थी वो मैंने कम्प्लीटली डोनेट किया मेरे वर्कर्स को, और उस हिसाब से मैं अपना बिजनेस, मतलब बिजनेस तो मेरे कपड़ों का बंद था बट एटलीस्ट मैं अपने वर्कर्स को हेल्प कर पा रही थी उस तौर से। बट आपको अडेप्ट करना बहुत जरूरी है। एंड एक्चुअली जो मेरे ग्राफिक का मेन मैंने लॉन्च किया वो लॉकडाउन की वजह से ही हुआ। सो बिकॉज मैंने अडेप्ट किया एंड मैंने अपनी सिचुएशन को समझा, आई रियली थॉट इन टू इट, लुक्ड इन टू इट एंड आई वॉज लाइक ओके, आई कैनॉट क्राई एंड बी अपसेट अबाउट दिस, बट आई हैव टू वर्क ऑन दिस, आई हैव टू थिंक वॉट आई कैन डू न्यू सिटिंग एट होम। दैट्स हाउ यू हैव टू अडेप्ट एंड दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज हार्डशिप्स विल कम एट एनी पॉइंट, वेदर लॉकडाउन और नो लॉकडाउन, बिजनेसेस टू हैंडल आर नॉट ईजी, राइट? बहुत टाइम हो सकता है जो आपके पास रोलिंग के लिए पैसे नहीं होंगे, बट यू हैव टू अडेप्ट, यू हैव टू सी के मैं क्या करूँ, नेक्स्ट स्टेप क्या है। सो यस, बहुत टफ था लॉकडाउन, अभी भी हमारे बिजनेस को काफी हिट है। जो मेरे लहंगे महंगे महंगे बिकते थे वो अब मैं आई हैव अडेप्टेड एंड अगेन मैं डेली वेयर के कपड़े अभी ज्यादा बनाती हूँ, बिकॉज वो है जो बिक रहा है, शादियां वादियां सब कम है, ब्राइडल इतना नहीं बिकता है। सो आपको टाइम टू टाइम अपना अडेप्ट करना है और देखना है कि क्या इम्पोर्टेंट है वो टाइम पे, आपका क्या बिक रहा है, क्या चल रहा है, और अडेप्ट करके आपको आगे बढ़ना है। और आपको अपनी लाइफ कैसे भी, यू हैव टू मेक श्योर यू अडेप्ट टू द चेंजेस, दैट इज समथिंग दैट इज वेरी इम्पोर्टेंट। I also got a question like on the personal chat that someone is asking that okay, so they are saying that like you also design clothes, is it that you see someone else like other designers doing the same, so is it, does it motivate you or does it give you ideas, kisi aur ke designs kabhi aapko kuch sikhate hain? See, 100% there are people who you will look up to. Fashion design ऐसा नहीं है कि मैं जो डिजाइन कर रही हूँ इतना यूनिक है कि कभी बना ही नहीं है। हमको भी इंस्पिरेशन लेना और कॉपी करना दो बहुत डिफरेंट चीजें हैं। हम भी इंस्पिरेशन लेते हैं, मेरे को बहुत डिजाइनर्स हैं जो मुझे इंस्पायर करते हैं, बट अगेन जैसे मैं बहुत स्ट्रांगली बोल रही हूँ कि कॉपी करना और इंस्पिरेशन लेना बहुत टू डिफरेंट थिंग्स है। अगर मैं साबेसाजी के पेज पे जाके वो सेम रेड लहंगा सेम एम्ब्रॉयडरी के साथ बनाऊंगी वो कॉपिंग है, वो इंस्पिरेशन नहीं होता है। सो यस, इंस्पायर्ड होना, इसलिए हम रिसर्च करते हैं क्योंकि आप दूसरे लोगों की डिजाइन देख के ही अपने क्रिएट कर पाओगे, क्योंकि आइडियाज तो सबको चाहिए, ऐसा नहीं है कि आप फ्रॉम स्क्रैच कुछ बना सकते हैं। अभी जैसे आप डिजाइनर्स बड़ों का भी देखोगे तो 50s का फैशन वापस आता है, 60s का आता है, प्रिंट्स आ जाते हैं, पोलका डॉट्स आ जाते हैं, तो ये सब चीजें रिपीट ही हो रही हैं बट अलग अलग वेज में। तो आपको अपना अप्लाई करना है माइंड दूसरे डिजाइनर्स को देख के, कॉपी नहीं करना है बट इंस्पिरेशन लेनी है।
As you were saying polka dots, I had this question and I got the same question here also. Someone is asking that trends kaise bante hain, jab purane trend wapas aa rahe. So the moment you said polka dots, it hit me also ki haan ye beach mein bahut zyada famous hota. How do these things come back? Jaise abhi like when I talk to our parents, so wo log bolte the pehle se bell bottom pants hoti thi jab papa log school jate the, but wohi bell bottom ab hum logon ke usme wapas aa gaya. So how does this happen? Ye trends kaise ghoom kar aate hain? So bahut sari कंपनीज हैं जो सिर्फ इस पे रिसर्च करती हैं स्पेसिफिकली. सो जैसे मेन जो है ट्रेंड सेटर्स, एक कंपनी है WGSN जिसका नाम है. सब आपको उनका मतलब जो बड़े बड़े कंपनीज होते हैं, डिजाइनर्स होते हैं, उनका सब्सक्रिप्शन होता है. वो आपको ट्रेंड रिपोर्ट भेजते हैं कि ओके समर 20, और वो हमेशा 2 साल आगे का ट्रेंड भेजेंगे, ताकि क्योंकि जब एक बड़ा फैशन हाउस होता है तो आपको प्लानिंग पहले से 1 साल पहले से चालू करनी पड़ती है. सो जैसे जारा हो गया, H&M हो गया, जो भी आपके ब्रांड्स हैं बड़े, गुची जो भी, वो WGSN के पास जाएंगे, उनको ईयरली फीस देते हैं, सब्सक्रिप्शन देते हैं, एंड वो आपको एक जो है रिपोर्ट भेजते हैं कि अभी समर ऑफ 2022 में ये ट्रेंड्स आ रहे हैं. तो से बेल बॉटम, स्ट्रेट पैंट्स, ब्ला ब्ला एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा, दिस इज द कलर्स, these are the new colors for summer, these are the new, जैसे कि ये summer में mint green, lilac, ये pastel colors आ रहे हैं. तो इसके लिए जब आप देखोगे, अगर आप notice करोगे eyes खोल के, अगर आप Zara में जाते हैं या कोई mall में जाते हैं, आप suddenly देखोगे कि सब shops में एक color होगा, एक print होगा, अलग अलग styles में. ये है क्योंकि वो सब एक trend report जो की है वो follow करते हैं. तो इसका मतलब ये कि हम जो भी देखते हैं अपने आसपास जो चीज चल रही है, वो अभी नहीं, उसकी प्लानिंग कुछ 1-1.5 साल पहले से होना yes. शुरू हो गया होता है. करेक्ट. बट आई एम स्टिल लाइक वंडरिंग एंड आई एम क्यूरियस कि वो रिपोर्ट्स कैसे बनती होंगी, क्योंकि लोगों लोग तो तभी पहनेंगे ना जब वो मार्केट में आएगा, लाइक जब वो मॉल्स में आएगा ब्रांड. जो जो वहां पे बैठे हैं वो कंपनी में, वो काफी आगे हैं और वो रिसर्च कर रहे हैं सालों से, तो उसका प्रोसेस तो मैं भी नहीं जानती, क्योंकि हम उनको उनके पास जाते हैं ट्रेंड रिपोर्ट लेने. बट वो जो लोग वो कंपनी में बैठे हैं, वो आगे से बहुत रिसर्च कर रहे हैं, और फिर वो जो डिजाइनर्स के पास आता है, वो डिजाइनर्स उनको बाकी आगे में कन्वर्ट करते हैं. वाओ, बट दैट इज लाइक, मैं अभी भी सोच रही हूँ, हम लोग जो पहन रहे हैं हमें लगता है कि अरे ये अभी गर्मियों में ना ये नया ट्रेंड दिख रहा है, या वो बीच में कुछ स्लीव्स अलग अलग आई थी. सो बट चीज एक्चुअल में अभी का नहीं होता है, वो शायद कुछ 1-2 साल पहले से, जैसे आपने बोला कि वो बहुत पहले से बनना शुरू हो जाता है और वो उसके बाद फिर वो मार्केट में आता है. वाओ, ओके. इसलिए दीदी, आई कैन सी मेनी पीपल वर सेइंग कि टू शो सम क्लोथ डिजाइन, सो इज इट दैट, वुड यू लाइक टू शो एनीथिंग? और आई कैन शो यू ऑल माय पोर्टफोलियो. हां, एक सेकंड, मुझे 2 मिनट लगेगा सिर्फ खोलने में. मैं आप लोग को मेरी कॉलेज की पोर्टफोलियो दिखा सकती हूँ. एक सेकंड. All the aspiring fashion designers, you can see how Didi created things in during her college. I can see many people are here who want to become fashion designer. So, and this portfolio, guys, is very important for y'all to make when y'all want to go for a job or anything, because आप ऐसे जाओगे कहीं और बोलोगे मैं तो fashion designer हूँ, मुझे बनना है, वो आपको कोई ऐसे लेगा नहीं. So ये जो portfolio है ये बहुत important है, तो आप please अपने portfolios को build करो, develop करो, ये बहुत इम्पोर्टेंट चीज है. एक सेकेंड, मैं आप लोग को दिखाऊंगी. आप लोग को दिख रहा है मेरा पोर्टफोलियो? क्लियर है? हाँ जी. ओके, सो दिस इज द फर्स्ट पेज. ये थोड़ा अपना डिटेल आपको डालना है, अपने बारे में थोड़ा इम्पोर्टेंट होता है. फिर जो कंटेंट पेज होता है, फिर ये जो है हमने एक स्टाइलिंग का वर्कशॉप किया था. तो जैसे कि मैं समझा रही थी मूड बोर्ड्स, ये सब इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, बट फिर मैंने ऑल्सो एक्सेसरी डिजाइन सीखा है. तो ये मेरा एक्सेसरी डिजाइन का है.
सो ये जैसे कि है, ये मेरा मूड बोर्ड है रिसर्च करके, ये इमेजेस मैंने कलेक्ट की है रिसर्च कर करके, उसके बाद जो है ये फैब्रिक बोर्ड बना है, और फिर ये मेरे स्केचेस हैं, ये जो कि है मैंने बैग्स डिजाइन किए थे, सो ये है, और फिर जो है आपको टेक्निकल ड्राइंग्स बनाने होते हैं ऐसे विद मेजरमेंट्स एंड ऑल ऑफ दैट, जो आप टेलर्स वेलर्स को देंगे, और फिर ये है जो बैग बना था, और ये जो शूट हुई थी, ये मेरे बैग का हो गया। फिर ये जो था मेरा एक प्रोजेक्ट, उसका मैंने अंडर वाटर वर्ल्ड जो है वो किया था, और आप मेरे कॉलेज में भी देखेंगे तो मैंने बहुत से प्रिंट्स बनाए। सो ये मेरा वापस से मूड बोर्ड है, अंडर वाटर क्रीचर्स हैं, और जैसे ये फोटो है, ये आर्कियोलॉजिकली अंदर सी में काफी शेप्स बनते हैं, मैंने शेप्स उसमें से लिया है। ये सब मैंने ड्राइंग्स अपने हैंड से की हैं, और इनकी जो है मैंने प्रिंट्स बनाई हैं फोटोशॉप और इलास्ट्रेटर पे, और फिर ये जो की है ये सब सैम्पलिंग किया है, और ये फैब्रिक्स सैम्पलिंग किया है, फिर जो की है कलेक्शन की ड्राइंग्स की हैं। आई डोंट नो, आप लोगों को क्लियरली दिख रहा है? यस यस, वी कैन सी। ओके, देन दीज आर द फ्लैट ड्राइंग्स अगेन विथ मेजरमेंट्स दैट हैव टू बी गिवन टू द टेलर्स और यू आल्सो नीड, एंड फिर ये जो है ये फाइनल गारमेंट मेरा बना था। ये सब थोड़ा एमेच्योर वर्क है बिकॉज मेरा कॉलेज का था, तो मैं भी लर्न कर रही थी, अभी मेरा वर्क जो है और बेटर है और डिटेल्ड है। ये दूसरा प्रोजेक्ट है जिसका न्यूयॉर्क सिटी, ये हमने टॉमी हिलफिगर के साथ हमारा कोलैबोरेशन था इसमें, तो हमको टॉमी हिलफिगर के लिए डिजाइन करना था, सो एम्पायर स्टेट और न्यूयॉर्क मेरा था। ये फिर मेरा मूड बोर्ड है, और मूड बोर्ड से मैंने जो है प्रिंट्स बनाए हैं, तो ये सारे प्रिंट्स मैंने क्रिएट किए हैं, ये मेरे ड्राइंग्स हैं, और मैंने ये जो है गारमेंट बनवाया है, ये फिर मेरे फ्लैट ड्राइंग्स हैं, और ये ओरिजिनल गारमेंट है जो बना था। बस ये मेरा एक जो है पोर्टफोलियो है, ये मेरा कॉलेज का पोर्टफोलियो है। इट लुक्स सो गुड, लाइक आई एम सो इंस्पायर्ड, और इतना क्लोजली मैंने भी कभी नहीं देखा था कि हाउ डज एक्चुअली फैशन डिजाइनर वर्क लुक्स इन एक्शन, एंड आई एम श्योर गर्ल्स यू मस्ट बी सो अमेज्ड, राइट? दी इज सच अ ब्यूटिफुल आर्टिस्ट, दोज पेंसिल ड्रॉइंग्स, एंड इवन सी गर्ल्स, वन थिंग दैट आई ऑब्जर्व एंड दैट वेन ऑफन वी हैव कॉन्वर्सेशन वट वी थिंक इज, जो मैं बार बार बोल रही हूँ दैट ड्रेसेस किसी ने बस मार्केट में आ गई, दैट इज फैशन डिजाइनिंग। नाउ यू कैन सी, इफ यू सी दीदी'स वर्क, हाउ many steps were there, fabric se leke, then she was saying something, aapne kya bola, mood, what was that? Mood board jo hota hai, wo first step hai. Haan, now you can see, so many steps are involved there, so much of hard work, right? So every piece that is coming in the market has its own story and has a large number of people behind it, right? Wow, that was so good. And before I close, Ashneet Didi, any message that you have for people, or maybe some of them who want to pursue career in this field, any closing message for them? I want to wish all of you the very best, and I am here to help you all. If you all ever need anything from me, you all can take down my email address, you all can mail me, you all can follow me on Instagram. I personally handle my accounts, my personal account and my other account. So if ever in life you all need any help regarding this, any guidance, please feel free to come ask me whatever you all want. Don't be scared. I won't, put you all away. I will help you all, guide you all. You all need any guidance with portfolio, anything. Yes, so I wish you all the best, and think through this. It's not as easy and glamorous as you all think. I don't want to put and give you all,
I don't want to put you all in a false hope that this is very simple and this is a very fun, because it is a lot of hard work. But hard work is important in any field, and without hard work, you cannot come up in life. So keep learning, keep exploring, see what you like, and all the best to all of you. And I'm really happy you all give me a chance to come and speak with you all. And I'm really sorry about last time. I'm highly embarrassed that I missed the class. But there was an emergency. So, yeah, I hope you all enjoyed the session. It was a lot of fun. And I'm very happy I could share my little knowledge that I have with all of you. I can see, girls, all those who are asking for Didi's Insta ID. So, the Insta ID is attached with the profile that I shared with you, right? I'll share the profile once again. It has got the link to Ishni Didi's Insta ID. And if you have that PDF with you, you can directly go from there. Else, after the class, I'll share with you. No worries. We have got already Ishni Didi's Insta ID there. My graphic is ishni.aluwalia and my fashion page is Sassy Sequoia, which is my brand. So there are two. We have, I don't know which one we have. Can you write the both on? Can you write both yeah. in the card box? I will just do that right away. And from there, girls, you can copy or you can just jot down Didi's Insta ID and then you can check. We have one of that with us, but the other one, you can note down both and can check on if you like them or if you want to have any questions. So just follow Dee there and she'll update you with all her new designs, all her new posts. Yeah, I have put it down in the chat box so you all can see from there. Thank you, Ishni Didi. Thank you very much for coming. And I was expecting that this would be a great session since fashion designing is something that makes us so curious. It's so attractive, this field. And it was not only fun, it was this session was full of quite many knowledgeful things also. We got to have insights, how things happen, what is the procedure. So I think it was the perfect session that we could have or anything around that. Yes. Thank you very much. Thank you. Thank you so much for having me. Bye, guys. Bye, Ishni Didi. Bye, girls. Bye. Thank you.